السلام حينا ربنا بالسلام يدخلنا دار السلام تبارك يا ذو الجلال الإكرام جناب چیف الیکشن آفیسر صاحب اور میرے دائیں جانب کھڑے سینئر حضرات اور اس میدان میں موجود ہمارے ملت کی آبرو ہماری بہنیں اور اس تاریخی فضیل میں موجود علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے اساتذہ اکرام اور میدان میں موجود جمہوریت کے علم بردار محمد ابو الفرج صادلی آپ کو تہے دل سے سلام پیش کرتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیارِ عشق میں اپنا مقام پیدا کر نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر خدا اگر دلِ فطرت شناس دے تجھ کو سکوتِ لالو گل سے کلام پیدا کر نہ اٹھا شیشہ گرانو فرنگ کے ایسا سفالِ ہند سے مینا و جام پیدا کر میں چاہے تاپ ہوں میری غزل ہے میرا سمر میرے سمر سے میں لالا و فام پیدا کر اور میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر جلا دو آتش برکو صحاب پیدا کر اجل بھی کانپ اٹھے وہ شباب پیدا کر تو انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر جو ہو سکے تو خود انقلاب پیدا کر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی اس تاریخی فصیل سے اگر اس بابا قوم کو خراج عقیدت پیش نہیں کی گئی تو یہ ناانصافی ہوگی اس بوڑھے شخص کے ساتھ جس نے اپنے دامن کو پھیلا کر ملت اسلامیہ کے آگے جھک کر پورے ہندوستان کا دورہ کر کر اس خوابگاہ کو سجایا تھا. اور میں کہنا چاہتا ہوں کہیں صدیوں میں آتا ہے تو یہ سمستانہ بدل دیتا ہے جو بگڑا ہوا دستور محفانہ. سر سید علیہ الرحمہ وہ شخصیت ہے میں جن لوگوں نے موضوع لکھا ہے ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کی آزادی کو اگر کسی نے صحیح راہ دکھائی تھی تو وہ سر سید کی ذات گرامی تھی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کانگریس کے فاؤنڈر اے او ہیوم کو غدر کے بعد کس نے خط لکھا اور کس نے کہا کہ ہندوستان کی عوام کو اپنی بات رکھنے کے لیے ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہے. اس پلیٹ فارم کو ہموار کیجئے اور اس مشورے کے نتیجے میں انڈین نیشنل کانگریس جنم لی. اس مشورے کے نتیجے میں انڈین نیشنل کانگریس کا قیام ہوا. آج تم کہتے ہو کہ آزادی تم نے دلائی. آج محمد ابو الفرج جس تاریخی فصیل سے یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہندوستان کے اندر اگر آزادی کا بیج کسی نے بویا تھا تو وہ سر سید علیہ الرحمہ کی ذات گرامی تھی. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں سر سید علیہ الرحمہ نے صرف مسلمانوں کے لیے ہی نہیں دلیتوں اور چھوٹی ذاتوں کے حقوق کا اس وقت اعلان کیا تھا جب تو نہ کوئی مایاوتی تھی اور نہ ہی کوئی منڈل کمیشن لاگو ہوا تھا. میری عقیدت اس بانی درسگاہ سے ہے اللہ تعالیٰ اس کی روح کو اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو نور سے بھر دے اور ہم سب کے اندر ہم سب کو علی گڑھ تحریک کا وہ سپاہی بنائے جو پوری قوم و ملت میں علم کی شمع روشن کر سکے. میں کہنا چاہتا ہوں آپ لوگوں سے کہ گرتا ہوا معیار گرتا ہوا وقار صرف اس لیے ہے کہ ہم بھول بیٹھے ہیں کہ علی گڑھ تحریک بھی کچھ تھی اور ہم علی گڑھ تحریک کے سپاہی ہیں. جب پہلی بار اساتذہ اکرام یہاں بیٹھے ہیں ان کی تائید چاہوں گا. جب پہلی مرتبہ
सर सैयद अलैहिर रहमान ने 1876 में मोहम्मद अल एंग्लो ओरिएंटल के कॉन्वोकेशन में जब पहला तालिब इल्म इस टोपी और शेरवानी में देखा तो उसको झुककर सलाम किया, और झुककर सलाम इसलिए नहीं किया कि वो दिखने में खूबसूरत था, झुककर सलाम इसलिए नहीं किया कि उसके अंदर बहुत खुसूसी सलाहियत थी, बल्कि इसलिए सलाम किया और ये अर्ज किया कि मेरे बच्चे इस कॉलेज के तुम कोई मामूली तालिब इल्म नहीं हो, पूरी उम्मत की उम्मीदें तुमसे वाबस्ता है, तुम उम्मत के रोशन चिराग हो। तुम अलीगढ़ तहरीक के सिपाही हो, घंटियां न बचाओ, पहले मेरी आवाज इस शोरे सदा में गूंज को लेने दो। अरे मिल्लत का मुस्तकबिल तो तब बनेगा जब एक शख्स यहाँ पर अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करेगा, एक शख्स यहाँ पर इस चीज को महसूस करेगा कि वो जिस भी खत्ते में है, जिस भी फील्ड में है, उसका ताउन उसे पूरी ईमानदारी और दयानतदारी के साथ देना चाहिए। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी क्राइसिस के दौर से गुजर रही है, हिंदुस्तान के कानून को बाईपास करते हुए चंद अकलमंद इसी के मेंबर आए, उनमें से कुछ यहाँ भी तशरीफ फरमा है, मुझसे मुझसे कहते हैं अरे बेटा तुम मुझे जानते नहीं हो, 20 साल से सियासत में हूँ। मैंने कहा अब भी नहीं बैठे हो, बड़े शर्म की बात है। अरे 20 साल में तो मोहम्मद अबुल फला किसी मुल्क का वजीर आजम बनने का ख्वाब देख सकता है, और तुम्हारी औकात रजिस्ट्रार ऑफिस से बाहर नहीं गई है। मेरी आवाज को खरीदने वालों, मेरी औकात का दाम लगाने वालों, एक बात जान लो, सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं। अरे पता नहीं कब ब्लैको पैदा हो गया, पता नहीं कब जर्मनी बेंटन पैदा हो गया, पता नहीं कब जमहूरियत का आरंभकार इब्राहिम लिंकन बन गया। अरे 1400 साल पीछे जाके देखो जमहूरियत क्या होती है, तुम्हें मैं बताता हूँ। जमहूरियत का अगर कोई आरंभकार था और जमहूरियत का पैगाम पहली बार किसी ने दिया था तो वो जाके गिरामी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, और इस तरह से थी कि मशवरे का निजाम कौन लाया। आज मोहम्मद अबुल फला इस तारीखी सफीर से खिताब कर रहा है और जमहूरियत के आलमबरदार से सुन रहे हैं, तो यही तो मशवरा है। अरे मेरे नबी ने 1400 साल पहले कह दिया था मशवरे में बरकत है। जीतना या हारना मेरा मकसद नहीं है, मेरा मकसद
पैगाम को पहुंचाना है। मैं बताना चाहता हूँ, तालीम की बड़ी पाबंदी है, वक्त की बड़ी पाबंदी है, तो फिर 40 साल पुराने नोट क्लासरूम में क्यों पढ़ाते हो? मैं बताना चाहता हूँ, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, क्या तुम मैनेटी कैरेक्टर की बात करते हो तो मेरी बात कान खोल के सुन लो। तुम इस यूनिवर्सिटी में रहते हो जहाँ तुम ऐसे छोटी सी गैदरिंग करने के लिए अभी परवोस्ट को एप्लीकेशन, फिर वार्डन को एप्लीकेशन, फिर प्रोक्टर को एप्लीकेशन, फिर DSW को एप्लीकेशन। अरे मेरे भाई, गफलत में मत पड़ो, पहले डेमोक्रेटिक कैरेक्टर बहाल करो, फिर मैनेटी कैरेक्टर की बात करो। रही बात इस चीज की के जमहूरियत में और हिंदुस्तान की आजादी में अलीगढ़ तहरीक का क्या किरदार रहा है, तो मैं तुमसे कहना चाहता हूँ, इंकलाब जिंदाबाद किसने कहा? मोहम्मद अली जौहर को कौन नहीं जानता, मजाज को कौन नहीं जानता, और डॉक्टर जाकिर हुसैन को कौन नहीं जानता? अरे हम ही है हिंदुस्तान के आजादी के रहनुमा। यही यूनिवर्सिटी है जहाँ आजादी की दाग बेर डाली गई, यही यूनिवर्सिटी है जहाँ से हक की सदा बुलंद हुई। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अरे कश्मीर की बात करते हो, कश्मीर के ऊपर आंसू बहाते हो, उनके सेंटीमेंट से खेलने की जरूरत नहीं है। अरे मैं कहना चाहता हूँ कश्मीरी भाइयों से, मुझे आपके वोट की जरूरत इसलिए नहीं है कि मैं यहाँ पर आपकी बात वोट के ताल्लुक से करूँ। मेरा दिल धड़कता है आपके दर्द पर, मेरी जान जाती है आपकी जान देखकर। शोपियान का केस, मेरी बात बहुत अहम है, घंटियां बिल्कुल मत बजाइएगा। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, शोपियान के अंदर हजारों लड़कियों को बेआबरू किया गया। ह्यूमन राइट्स क्यों खामोश है, विमेन राइट्स क्यों खामोश है? मैं कहना चाहता हूँ विमेन राइट्स की बात करने वालों, इंसानियत की बात करने वालों, अगर हरियाणा के अंदर जाट आंदोलन होता है, दुकानें जलाई जाती है, औरतों का रेप किया जाता है, मगर पैलेट गन नहीं चलती, कश्मीर के लोगों के सामने पैलेट गन क्यों चला दी जाती है? 27 साल के अंदर 94,000 लोग मारे गए हैं, एक दो लोग नहीं मारे गए। मैं कहना चाहता हूँ यूनाइटेड नेशन को इसमें इंटरफियर करना होगा। मैं आपसे अगली बात ये कहना चाहता हूँ कि हमारे वाइस चांसलर साहब बड़ी बेहयाई से ये बात कहते हैं कि यूनिवर्सिटी नंबर वन होने वाली, प्लीज डोंट स्टॉप। अरे पहली बार तो पहले आपकी आवाज निकली है, वरना यहाँ तो मैं देखता आ रहा हूँ कि यहाँ पर बातें वाइस चांसलर का कॉलर पकड़ने की होती है और वाइस चांसलर के ऑफिस में उनका जूता पकड़े हुए लोग नजर आते हैं। मेरे अजीज वाइस चांसलर, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, आप कहते हो यूनिवर्सिटी नंबर वन बनने वाली है, मैं कहता हूँ यूनिवर्सिटी नंबर वन बन चुकी है, मगर किस चीज में? इनसिक्योरिटीज में, किस चीज में? एकोमोडेशन की लैकिंग में, ओल्ड सिलेबस, ओल्ड टीचिंग मेथड्स में, इनसिक्योरिटी और पुराने नोट्स में। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, पुअर हाइजीन में यूनिवर्सिटी नंबर वन है, यूनिवर्सिटी स्पीड ब्रेकर बनाने में नंबर वन हो रही है। अरे अगर यूनिवर्सिटी को नंबर वन बनाना है तो जरा देखो सर सैयद ने क्या कहा था, जरा देखो सर सैयद ने क्या महसूस किया था।
अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 1 लाख पर वोट यूज होता है जो किसी यूनिवर्सिटी में यूज नहीं होता, वो ऑक्सफोर्ड में होता है। हमारे बानी दर्शका सर सैयद अलीरहमान अपने रफीकों की मदद से परवोस का लफ्ज लेके आए और ऑक्सफोर्ड का सिस्टम लेके आए। तुमने तो हमारी यूनिवर्सिटी को पाठशाला बना दिया है, 75 सस्पेंशन, 275 रूम ट्रांसफर, अरे ये क्या गंदगी है। मेरा दम घुटता है इस यूनिवर्सिटी में। मैं कहना चाहता हूँ, कुछ लोग ये कहते हैं वो जीते तो निजाम बदल देंगे, मैं ये कहता हूँ मैं हारा तो भी निजाम बदल दूंगा। बात तो यह होनी चाहिए कि सीटन डिबेटिंग क्लब बंद क्यों कर दिया गया। अरे आरएसएस को देखो, बीजेपी को देखो, आरएसएस हिम्मत अमली तैयार करती है और बीजेपी मैदान में कट्टोवारत करती है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, यूनियन को सीटन डिबेटिंग क्लब की जरूरत है। किसी साहब ने कहा हमें दबंग चाहिए, अबे हमसे ज्यादा दबंग कौन है जो वाइस चांसलर के हालत में जो यूनियन को खींच के लाया है। न किसी मर्तबे की ख्वाहिश, न कोई मुकाम चाहते हैं जो बदल सके जमाना, वो निजाम चाहते हैं जो मसलतों से भर दे गमे जिंदगी का दामन, वही शाम चाहते हैं, वही सुबह चाहते हैं। सिटन सिमेटिंग क्लब बनेगा। अबुल फराज चौधरी आप लोगों के सामने इस तारीखी मजमे के सामने यह ऐलान करता है। अब बात उसकी की जाए जो मेरे बारे में रूमर्स फैलाए जा रहे। अरे अपने नबी की हदीस क्यों भूल गए, क्यों गीबत का सबक भूल गए, क्यों बहतान का सबक भूल गए। अपने भाई पर ऐसा इल्जाम लगाते हो जो उसके ऐब उसके अंदर मौजूद नहीं है। मरे हुए भाई का गोश्त खाने के बराबर है, बहतान है ये। अगर मेरे खिलाफ लोग कहते हैं मैं इंतजाम आदमी हूँ, अरे मैं मुसलमान हूँ, इन अल्लाह यरज़ुकू मैं ये शाह बिगैर हिसाब, बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहता है रिस्क देता है। मैं तो दावत देता भी है, मैं उस खानदान से आता हूँ जिसने जंग आजादी की लड़ाई लड़ी है। जाके मालूम कर लीजिए सिमरी बख्तियारपुर जिला सहरसा बिहार के अंदर जाके मालूम कर लो, इस यूनिवर्सिटी के एजेंट इंतजामिया के द्वारा पैदा किए गए एडमिशन माफिया क्रिमिनल्स। You are not supposed to destroy this university. Muhammad Abul Farah is standing here. And you know what? Together we will and we can make the difference. And we will kick out that heritages that are in the university. जिनके बच्चों की पढ़ने की उम्र है, शर्म आनी चाहिए कैंटीन पे बैठकर बच्चों को बरगलाते हुए। ये यूनिवर्सिटी हमारे आबा अजदाद ने इसलिए सजाई थी कि यहाँ पर मिल्लत की बात हो, क़यादत की बात हो, लियाकत की बात हो, सलाहियत की बात हो। झूठे प्रोपेगेंडास मकरो फरेब करने वालों, अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं होती है। और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के मुंशिफाना जहन पे मोहम्मद अबुल फराह चौधरी को पूरा भरोसा है कि इस बार दिखा देना कि मकरो फरेब करने वालों का क्या अंजाम होता है। अरे कुछ लोगों ने तो यह भी कह दिया कि इस बार बदमाश लेके आओ, इस बार ऐसा लेके आओ जिसकी लाख से बीसी का दरवाजा खुले। अरे मैं ये कहता हूँ कि बदमाशों की बदौलत हमें साइंदाई ट्रॉफी में मिली है, मैं दूसरी साइंदाई अपने जिंदा रहते हुए इस यूनिवर्सिटी में नहीं होने दूंगा। अरे पर्चेबाजी करने का शौक है तो दूसरी जगह जाके करो। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इज अ वेल एजुकेटेड डिसिप्लिन एंड द हब ऑफ कल्चर स्टूडेंट, यू कांट मिसगाइड देम, यू कांट मेक देम फूल, बिकॉज वी आर रेडी टू मेक दिस यूनिवर्सिटी नंबर वन। नॉट ऑन दिस विल बी नॉट अ नंबर वन यूनिवर्सिटी होम वाइस आज मैं टॉक अबाउट, दिस इज मोहम्मद अबुल फराह चौधरी, वी मेक दिस यूनिवर्सिटी नंबर वन इन एकेडमिक एक्सलेंस, इन सिलेबस डिजाइनिंग ऑन द बेसिस ऑफ नीड एनालिसिस, आई विल मेक दिस यूनिवर्सिटी ऑन द टॉप ऑफ दिस ऑन द टॉप। एंड यू नो व्हाट, देयर विल बी नो कमर फोर के बराबर लाने की बात करते हो। मैं तो यह कहता हूँ कि ऑक्सफोर्ड से बढ़ाने की
ओडिशा की तालीम वालों की वो खुद ही जान जाते हैं बुलंदी आसमानों की। यहाँ के जीते हुए प्रेसिडेंट दिल्ली की सड़कों की खाक छानते हैं, वाइस चांसलर की वो वहाँ के जॉब एजेंसी के चक्कर लगाते हैं। मोहम्मद अबुल फरह शादली नौकरी पे लात मारकर आपकी खिदमत के लिए आया है, 10+2 बॉयज की नौकरी छोड़ के आपकी खिदमत के लिए आया है। तो ये इस बात की जमानत है, ये इस बात का सबूत है कि नौकरी लेने की गुंजाइश तो बिल्कुल भी नहीं बचती। अगर इंतजामिया के कुछ लोग लाचार है, मजबूर है, तो मैं उन्हें काम दे सकता हूँ। मेरे पास आओ, मैं मिलत की पासवानी का काम दे सकता हूँ, मैं अपने भाइयों की मदद की काम दे सकता हूँ। कब तक चापलूसी का रवैया अपनाओगे? कब तक चापलूसी का रवैया अपनाओगे? अरे तुम्हारे नबी ने तुमको क्या पैगाम दिया था अरफात की चोटी से, भूल क्यों जाते हो? मैं ये कहना चाहता हूँ, इस्लाम की तरफ लौटना होगा, सहाबा की तरफ लौटना होगा, बुजुर्गाने दीन के अमल को पकड़ना होगा। दुनिया में खैर इसकी होती जा रही है। और मैं कहना चाहता हूँ, अगर माजी को भूल कर अपना मुस्तकबिल बदलना चाहते हो तो सर सैयद की तरफ वापस आओ, शिबली नोमानी की तरफ वापस आओ, वखारुल मुल्क की तरफ वापस आओ, मसीहुल मुल्क की तरफ वापस आओ, मोहम्मद हबीब की तरफ वापस आओ। इस यूनिवर्सिटी को बदलना चाहते हो तो हजरत नोमानी की तरफ वापस आओ, इस यूनिवर्सिटी को बदलना चाहते हो तो डिप्टी नजीर अहमद की तरफ वापस आओ। आओ और दिखा दो कि तुम किसके जानसी हो, तुम किसके उम्मती हो, तुम किसके नाम से जाने जाते हो, तुम किसके नाम से पहचाने जाते हो, तुम्हारे औकात क्या है, तुम्हारा निशान क्या है, तुम्हारा आलम क्या है, तुम मोहम्मद, तुम उम्मत मोहम्मदिया के चश्मा चिराग हो। इस चिराग को बुझने से पहले बचा लेना और दिखा देना कि ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी सिर्फ सर सैयद की खाबगा नहीं है, बल्कि इनके पीछे हमारे तमाम आबाओ अजदाद और बुजुर्गाने दीन जिन्होंने अपने इस यूनिवर्सिटी को बनाने के लिए भीख मांगने से भी गुरेज नहीं किया। माओ ने जेवर बेचे हैं, बहनों ने अपनी शादियां मुलतवी की है, तब जाके इस अंदाज का मैखाना बना है। सींचा है खून से उन तश्ना लबों ने, तब जाके इस अंदाज का मैखाना बना है। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, इस शेर के जरिए इजाजत लेना चाहता हूँ, ये डेमोक्रेसी है। अगर डेमोक्रेसी के अंदर मेजोरिटी ये कहती है कि बोलो तो बोलना का एक पैगाम एक शेर के हवाले से आप तक पहुंचाना चाहूंगा। मेरा भाई फैजुल भी बैठा है, मुझे उसका भी ख्याल है। मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का कोई सैदिस कायद नहीं हूँ। मेरा ये भाई धरने पर मेरे साथ रहा। मैं ये कहना चाहता हूँ, कुछ लोगों ने ये भी प्रोपेगेंडा किया, इसमें इसकी कोई गलती नहीं है। मैं कहना चाहता हूँ, कुछ लोग नाखून कटाकर शहादत में नाम लिखवाना चाहते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ ये धरना तमाम जनरल स्टूडेंट का धरना था। अगर किसी ने फेसबुक पर एक स्टेटस भी धरने के फेवर में लिख दिया तो उसका भी कॉन्ट्रीब्यूशन है, उसका भी है। नहीं रहती कभी साहिल के अरमानों से वाबस्ता, हमारी कश्तियां रहती थी तूफानों से वाबस्ता, ये हमारा ही जिगर था, ये हमारा ही कलेजा, जख्म हमने रखे थे नमकदानों से वाबस्ता, न लचर खानकाहों की तरफ शेख है हरम मुझको, मुजाहिद का तो मुस्तकबिल है मैदानों से वाबस्ता। मोहम्मद अबुल फरह शाज़ली इस बात का जमहूरियत के अलमदार के सामने खुल्लम खुल्ला ऐलान करता है कि मेरी इस नाचीज से की इस अदना तालिब इल्म की बातें आपने इतने गौर खोज से सुनी, इतने तवज्जो से सुनी, इतनी संजीदगी के साथ सुनी, यही मेरी जीत है, यही मेरी कामयाबी है। मैं ये कहना चाहता हूँ आप लोगों से, मुहर्रम का महीना चल रहा है इब्तिदा हमारी, तेरे इम्तिहान के बाद दौरे हयात आएगा,
कातिले खजा के बाद कतले हुसैन असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर कर्बला के बाद। मोहम्मद अबू फरेज चौधरी रिसर्च स्कॉलर इंग्लिश डिपार्टमेंट फॉर प्रेसिडेंटशिप, आई नीड योर ब्लेसिंग्स एंड सपोर्ट टू मेक दिस यूनिवर्सिटी नंबर वन इंशाल्लाह रहमान। टुगेदर वी विल एंड वी कैन मेक द डिफरेंस, मेक द चेंज, चेंज वी नीड। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।